गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी। तो ताक्सवी उठ चुकी है। सुबह 9 बज चुके हैं और बाहर का वेदर बहुत ही अच्छा है। ताक्सवी को अच्छा लग रहा है। से हाय, से हाय, हेलो ताक्सवी, हाय, से हाय एवरीबॉडी। ताक्सवी को कल थोड़ी सी खांसी हो रही थी तो मैं उनके लिए एक जूस निकाल रही हूँ। तो चलो मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर कर लेती हूँ। तो मैं अदरक का पेस्ट निकालूंगी और एक छोटे से बाउल में थोड़ा सा 2 ड्रॉप्स पानी भी डालूंगी, हल्दी डालूंगी और हनी भी डालूंगी थोड़ा सा। और फिर उसमें अदरक के जो मैंने पेस्ट निकाली है उससे जूस निकाल के उसमें डाल दूंगी। और ये जूस काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है बच्चों के लिए। उससे कोल्ड एंड कफ़ में भी रिलीफ मिलता है, डाइजेशन सिस्टम भी उसका स्ट्रॉन्ग होता है और उससे अगर कॉन्स्टिपेशन भी है तो वो कॉन्स्टिपेशन भी ठीक हो जाता है इनसे। और बच्चे को पोटी अच्छे से निकल जाती है सॉफ्ट से और उसका इंटेस्टाइन भी बहुत ही साफ़ हो जाता है अच्छे से और ये हेल्दी भी होता है। तो ये चीज़ें आपको कोल्ड एंड कफ़ के टाइम पे भी पिला सकते हो और छोटे बच्चों को थोड़ा 1 ड्रॉप देना चाहिए। और ये ताक्सवी 1 साल की हो चुकी है तो मैं उसको 2-3 ड्रॉप्स निकाल के दे रही हूँ, आप देख सकते हैं वीडियो में। और अगर आपको भी ये बनाना हो तो आप भी बना सकते हो और कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई दे दूँगी। मुझे ये बहुत सारी आइडियाज़ दीदी देती है और दीदी को सारा एक्सपीरियंस है तो दीदी मुझे बहुत सारे एक्सपीरियंस से बताती रहती है। तो ताक्सवी खेल रही थी तो मैंने सोचा चलो कपड़े ही ले लेती हूँ क्योंकि काफ़ी देर से सूख रहे थे, सुबह ही मैंने धो लिए थे। धूप आने से पहले ही मैं ले लेती हूँ क्योंकि अगर धूप बहुत ज़्यादा होती है दुबई में तो कपड़े जल जाते हैं। तो मैंने सोचा चलो ले ही लेती हूँ, तो मैंने कपड़े ले लिए हैं और अब मैं कोई और काम कर लूँगी। तो वो खेल रही है तो आज मुझे है ना ड्रेसिंग थोड़ा इधर उधर हो गया था तो मैंने सोचा चलो ड्रेसिंग ही थोड़ा अरेंज कर लेती हूँ। वैसे तो वो मेरा क्लीन ही रहता है, मैं क्लीन ही रखती हूँ ज़्यादातर, बट चीज़ें है ना जल्दी जल्दी में इधर उधर हम रख देते हैं तो मैंने सोचा चलो अरेंज ही कर लेती हूँ। और फिर मैं अरेंज कर रही थी और मैंने सोचा आप ही के साथ शेयर करती हूँ चलो कि मेरे ड्रेसिंग में क्या क्या चीज़ें हैं। आइए मैं आपको दिखाती हूँ कि क्या क्या चीज़ें हैं मेरे ड्रेसिंग में। आधे से ज़्यादा चीज़ें हार्दिक की ही होगी क्योंकि उसको स्किन केयर और हेयर केयर की बहुत टेक केयर करते हो अपनी। तो ये सारे उसके हेयर मास्क, हेयर स्किन के सारे जेल्स हैं और ये एक ही ड्रॉवर मेरा है जिसमें मेरा वो चीज़ और मेकअप का सामान, नेल का सामान सब कुछ आ जाता है एक ही ड्रॉवर में। और ये सारी वो चीज़ मेरी हार्दिक ही लेके आते हैं ज़्यादातर। और ये है हार्दिक की वो चीज़, हार्दिक को वो चीज़ का बहुत ज़्यादा शौक़ है। और ये भी सारी पीछे पड़ी हुई हेयर और स्किन की टेक केयर वो भी सारी हार्दिक की है क्योंकि उसको ज़्यादा शौक़ है वो सारी चीज़ों का। और ये हमारी सारी मेडिसिन है जो हम घर पे रखते हैं जब इमरजेंसी हो। और ये सारा मेरा दोस्त, मेरी फ्रेंड ने दिया था ये जो है वैक्स मशीन। मैं बनाने जा रही हूँ दोपहर का ताक्सवी का खाना। तो अब मैं बनाऊँगी गुजराती थेपला। तो मैंने लिया आटा, उसमें डाला है नमक, हल्दी, जीरा पाउडर और कोरिएंडर। और मैं उसमें ऑयल नहीं डालती हूँ, थोड़ा सा घी डालती हूँ और उससे मैं आटा गूँथती हूँ क्योंकि ऑयल से ज़्यादा घी अच्छा होता है बच्चों के लिए। ऑयल ज़्यादा नहीं खिलाना चाहिए, जितना ऑयल हम कम देंगे बच्चों को उतना अच्छा रहता है। ऑयल वाली चीज़ें मैंने ताक्सवी को अभी तक नहीं खिलाई है। मैं हर चीज़ मैं घी से बनाती हूँ, सब्ज़ी, पराठा और या फिर उसकी कोई भी मतलब वेजिटेबल राइस भी बनाना हो तो भी मैं उसका घी से ही बनाती हूँ। तो उससे ज़्यादा अच्छा रहता है, घी हेल्दी होता है बच्चों के लिए। तेल नहीं देना चाहिए, मैंने अभी तक उसको तेल नहीं दिया है। और उसके बाद मैंने आटा गूँध लिया है और अभी मैं उसका बनाऊँगी थेपला, फिर मैं उसको खिलाऊँगी और वो अच्छे से खा लेती है।
तो अभी ताक्सवी खेलते खेलते और कोकोमेलन देखते देखते थेपला खा रही है। स्वीटी सो रही थी, अभी स्वीटी जब उठ रही है, देखो अभी भी लेजी फील कर रही है, अभी भी उठना नहीं है उसको। है? अभी उठी है ताक्सवी, और जब ताक्सवी सो रही थी तो मम्मा ने फ़ोन चार्जिंग पे लगा दिया था, और फिर मम्मा ने खाना भी बना लिया, डिनर बना लिया रात का। ये अभी ताक्सवी बाहर खेलेगी। ताक्सवी को बाहर बहुत अच्छा लगता है ना ताक्सवी? तुम्हें बहुत अच्छा लगता है ना? ताक्सवी को यहाँ पर बाहर खड़े रहना अच्छा लगता है, मॉल्स कार्स देखना अच्छा लगता है। ताक्सवी देखती रहती है। हाय ताक्सवी, हाय, से हाय एवरीबॉडी, से हाय, हाय। ताक्सवी जब भी बाहर आती है तो उसको काफ़ी अच्छा लगता है, और वो बहुत एंजॉय करती है और खेलती रहती है बस। और मैंने खाना भी बना लिया है, क्योंकि जब वो सो रही थी तभी मैंने बना लिया था। तो आज मैंने बनाया है पोटैटो की सब्ज़ी और भाखरी, और ग्रीन चटनी के साथ हम खाएंगे आज। और आज का व्लॉग यहीं तक का था। थैंक यू सो मच, एंजॉय। अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। थैंक यू।